हेलो दोस्तों, हमारे पास हीरो स्प्लेंडर प्लस BS6 हमारे पास आया है दोस्तों। इसका प्रॉब्लम ये हुआ है, यहाँ पर देखिए हम चाबी ऑन कर देते हैं, आपको स्टार्ट मार के दिखाते हैं। देखिए साउंड बहुत अलग साउंड हो रहा है। देखिए दोस्तों, इस साउंड को हम बहुत जल्दी से बंद करके आपके सामने दिखाते हैं। इसको एडजस्ट कर देते हैं, ये क्योंकि टाइमिंग चेन लगेगा, ठीक है। और टेपिट का भी साउंड हो रहा है, हम टेपिट एडजस्ट करके आपको जल्दी से साउंड कमा कर इसी वीडियो पर दिखाते हैं। दोस्तों हमारी वीडियो में लास्ट एंड तक बने रहिए। देखिए दोस्तों, टेपिट कवर खोलने से पहले यहाँ पर इन्होंने वाटर रबर लगा दिया है, ठीक है। ये दोनों बोल्ट को खोल देना है। खोल देने के बाद ये रबर को खसला देना है। खसला देने के बाद यहाँ पर देखिए ये नॉट दिखाई दे रहा है, इस नॉट टेपिट कवर का, और यहाँ पर देखिए यहाँ टेपिट एडजस्टिंग नॉट, ये दोनों नॉट खोलना है। देखिए दोस्तों, हम यहाँ पर टेपिट एडजस्टिंग नॉट खोलते हैं। देखिए दोस्तों, हमने यहाँ पर खोल दिया है, ठीक है। देखिए दोस्तों, हमने यहाँ पर नीचे का खोल दिया है टेपिट एडजस्टिंग नॉट, और यहाँ पर ऊपर का खोलना है। देखिए दोस्तों, हमने ऊपर का भी ढीला कर दिया है, अब हाथों से खोल लेना है। देखिए दोस्तों, हमने बिना कुछ भी ना खोले हुए टाइमिंग कैसे एडजस्ट करते हैं हम दिखाएंगे दोस्तों। यहाँ पर देखिए, हमने यहाँ पर आज शॉर्ट फार्मूला दिखाया है। यहाँ किक को हार्ड कर दिया है, किक को हार्ड कर देंगे, उसके बाद में यहाँ पर टेपिट एडजस्ट करेंगे, क्योंकि किक हार्ड होना चाहिए, तब टाइमिंग हो जाएगा, ठीक है। देखिए दोस्तों, हमने कुछ भी नहीं खुला है, मगर टाइमिंग किक हार्ड कर दिया है। किक हार्ड कर देने के बाद यहाँ से हमने टेपिट आप दिखा रहे हैं। देखिए दोस्तों, हमने यहाँ पर टेपिट एडजस्ट कर दिया है। यहाँ पर देखिए ज़्यादा भी हम नॉट भी नहीं टाइट मारा है, ताकि हम साउंड आपको सुना देते हैं, ठीक है। यहाँ पर देख सकते हैं ना, ज़्यादा भी नहीं टाइट मारा हूँ। साउंड सुनाने के बाद मैं फिर टाइट मार के आपको दिखाऊंगा। चलिए दोस्तों, चाबी ऑन कर दिया है, यहाँ पर देखिए स्टार्ट मारा। देखिए साउंड स्मूथ हो चुका है, साउंड ज़रा से भी झीड़ झाड़ नहीं हो रहा है। दोस्तों वीडियो में इतना ही। वीडियो जब अच्छी लगे तो लाइक कर दीजिएगा, सब्सक्राइब कर दीजिएगा, नोटिफिकेशन कॉल पर सेट करके रखिएगा, ताकि आगे को और भी टेक्निकल वीडियो हमारी आप देखते रहेंगे।